Today we are hearing from Book of Ephesians chapter 5:18. We all hear that God's commandment that for all of us, each one of us, be filled with the Holy Spirit daily. आज हमने सुना कैसे प्रभु ने आज्ञा दिया है एफिसियों में कि हर एक व्यक्ति को प्रभु के पवित्र आत्मा से भरे रहना है। That commandment has two part. Second part is be filled with the Holy Spirit, which is we all want to obey. We all want to be filled with the Holy Spirit. वो आगे के दो भाग है। दूसरा भाग ये है कि तुम्हें पवित्र आत्मा से भरे रहना है और हर एक व्यक्ति को वो आगे का पालन करना है क्योंकि हर एक व्यक्ति को पवित्र आत्मा से भरे रहना। But first part, also the part of the commandment says, do not get drunk with the wine. लेकिन उसका जो पहला भाग है वो कहता है कि शराब के नशे में मत रहो। Until we obey that first part, we cannot be filled with the Holy Spirit. तो जब तक मैं वो आगे का पहले भाग का पालन नहीं करूँगा, मैं पवित्र आत्मा से भरे भी नहीं रह सकता। What is that wine? Wine is something produced from the earth. We all know that. तो ये नशा क्या है? ये नशा इस दुनिया से आता है, हम सबको पता है। What is the spirit? Spirit is from God. आत्मा क्या है? आत्मा प्रभु से आता है। So until unless we stop get drunk with the earthly things, we will not be able to fill with the Holy Spirit. तो जब तक हम लोग इस दुनिया की चीजों के नशे से हम लोग बाहर नहीं आएंगे, तभी तक हम लोग प्रभु के पवित्र आत्मा से भर भी नहीं सकते। So what is that? When we live in this world and this earth as a believer, and we all get tempted each and every single day. हर एक व्यक्ति जो इस दुनिया में रहता है, हर रोज उसे लुभावना होती है दुनिया की चीजों से। When you look at our neighbors, जब हम लोग अपने पड़ोसियों की ओर देखते हैं। When you look at our colleagues, हम लोग के सहयोगियों की ओर देखते हैं। When we look at our even the believers, so called believers, जब हम लोग कुछ ऐसे लोगों की ओर देखते हैं जो अपने आप को विश्वासी बोलते हैं। Being Mumbai, we can see, I mean, when we look at the people, the way they live, and we all can get tempted every single day how they are living. और कई बार जिस तरीके से लोग जीते हैं उनकी ओर देख के हमें भी मन करता है कि हम भी उसी तरीके से जिए। When we look at more and more into them, when we look at more and more earthly things, earthly need, we always get tempted more. तो जितने हम लोग देखते रहेंगे दुनिया की चीजों पे और दुनिया की जरूरतों पे और वो लुभावना ऊपर आती रहती है। The temptation come to all of us to even for us to have more and more. हर एक व्यक्ति को वो लुभावना आता है कि हर एक व्यक्ति के पास और उसके पास आए संपत्ति। God says do not get drunk. तो प्रभु बोलते हैं कि ये सब चीजों के नशे में मत पड़ो। Don't be greedy. लालची मत बनो। God said, Jesus said, seek the kingdom of God, righteousness, all those need, what you need will be given to you. प्रभु यीशु ने कहा कि मेरे ही राज्य और धार्मिकता को तुम सबसे पहले खोज करो, तुम्हारी सारी जरूरतों को मैं पूरा कर दूंगा। If I don't trust in this word, अगर मैं उसके ये वचन में विश्वास नहीं करूंगा, If I don't obey what he says, don't do this, अगर मैं उसके आगे का पालन नहीं करूंगा जब वो मुझे बोलेगा ये मत करो, But if I ask him, you do this for me, filled with the Holy Spirit, लेकिन अगर मैं बोलूंगा प्रभु कि तू मेरे लिए काम कर अपने पवित्र आत्मा से तू मुझे भर, he will not fill us. That's where Jesus, Book of Acts chapter 5, with all know that the verse 31 says, the Holy Spirit is given to those who are willing to obey. इसलिए बाइबल में लिखा है कि पवित्र आत्मा बस उन्हीं को दी जाती है जिनको आगे का पालन करना है। In Acts chapter 2, प्रेरित काम chapter 2, we can read verse 40. प्रेरित काम chapter 2 वाक्य 14. Chapter 2 वाक्य 14. और बहुत सी अन्याय बातों से साक्षी दे देकर वो उनसे ग्रहण करता रहा कि इस कुटिल पीढ़ी से बचो। पीटर वाज एनकरेजिंग एंड ऑल ऑफ believers saying that be saved from this perverse generation. पत्रस यहाँ पे सब विश्वासी को प्रोत्साहन दे रहा था कि खुद को बचाओ ये खराब पीढ़ी से। It's not that once we saved, we are always saved. ऐसा नहीं कि एक बार हम लोग बच गए तो हमेशा के लिए बच गए। It says be saved. We ought to be saved each and every single day. यहाँ पे लिखा है कि बचते रहो, हमें हर रोज बचते रहना है। From this perverse generation. ये खराब पीढ़ी से। How we can be saved? कैसे हम लोग बच सकते हैं? I cannot be saved my own self. मैं खुद को बचा नहीं सकता। Jesus said you can't do anything without me. परमेश्वर ने कहा कि मेरे बिना तू कुछ नहीं कर सकता। Today he is not in physical, he is with you. He is trying to say that without Holy Spirit, my spirit, you cannot change, you cannot be saved from this generation. परमेश्वर कह रहा है कि मेरे शक्ति के बिना, मेरे पवित्र आत्मा के बिना तू खुद को नहीं बचा सकता। There's a verse 39 it says for the promise is for you and your children. इसलिए वाक्य 39 में वो कहता है कि ये वादा तेरे लिए और तेरे बच्चों के लिए। It talks of the Holy Spirit. यहाँ पे वो पवित्र आत्मा के बारे में बात कर रहा है। We must believe in the power of the Holy Spirit. कि हमें पवित्र आत्मा की शक्ति में विश्वास करना है। It's a God has promised for each one of us. प्रभु यीशु ने वो वादा किया है हर एक व्यक्ति के लिए वो चीज। Until we believe and have this believe in this promise and willing to ask and be filled, we cannot be saved from this current generation. तो जब तक हम लोग उसके वादे में विश्वास नहीं करेंगे और पूछेंगे नहीं, तभी तक हम लोग ये खराब पीढ़ी से नहीं बचाए जा सकते। So even though we have hunger and thirst, that we have thirst for the Holy Spirit. तो भले हम प्यासे पवित्र आत्मा के लिए। Until we ask and believe and ask him,
जब तक हम लोग विश्वास करके पूछेंगे नहीं, he can't fill us. हम लोग को पवित्रात्मा नहीं मिलेगा. We what the Peter was telling. यहाँ पे पत्रस कहता है. Verse 38. वाक्य 38 में. Repent. पछताव करो. First repent from your sins. सबसे पहले पछताव करो अपने पापों से. Sin can be first washed away. ताकि तुम्हारे पापों को धो सके. That's the primary goal of God is coming to our life. सबसे पहला उद्देश्य प्रभु का यही है कि वो हमें अपने पापों से शुद्ध करे. Calls us and to repent from every sin, cleanse us from every sin. वो हमें बुलाता है कि हम लोग हर एक पाप से पछताव करें और खुद को शुद्ध बनाएं. So that not only can forgive our sins, ताकि वो सिर्फ हमें अपने पापों से माफ नहीं करे. He will give us each one of us the power of the Holy Spirit. लेकिन वो हर एक व्यक्ति को पवित्र आत्मा भी दे सके. More than our eagerness. हमसे ज्यादा. As brother said last week that God is more eager to give us his Holy Spirit. हमसे ज्यादा प्रभु खुद ही इच्छा रखते हैं कि हम उसके पवित्र आत्मा को पा सके. Only thing to receive the Holy Spirit, he wants our heart to be clean. लेकिन पवित्र आत्मा पाने के लिए हमारा मन साफ होना चाहिए. At least have a desire to be get rid of all those sin. कम से कम इच्छा होना चाहिए कि मेरा मन साफ होना चाहिए, सारे पापों से मैं शुद्ध होना चाहिए. Having desire to obey all his commandments. एक इच्छा होना चाहिए कि मैं प्रभु के आज्ञा का पालन करूं. Then he will be more than eager to fill us with each one of us the Holy Spirit. तभी प्रभु बेताब रहेगा हमें उसके पवित्र आत्मा से भरने के लिए. The last day I was reading the book of Joel. मैं पिछले थोड़े टाइम पहले जोएल पढ़ रहा था, जोएल का पुस्तक. Last day. Yesterday. कल पढ़ रहा था. So there I was seeing that God was warning his people. तो वहाँ पे मैं देखता हूँ कि परमेश्वर अपने लोगों को चेतावनी दे रहा था. And he's going to send he's going to allow that enemies going to attack. His believer, his people. और वो बोल रहा था कि मैं तुम्हारे दुश्मनों को आगे नहीं दूंगा कि वो आगे तुम्हें हमला करे तुम्हारे ऊपर. Locust. कीड़ों के द्वारा. I don't know exactly, basically the locust are some enemies is mentioned. तो मैं समझ कीड़ों का मतलब मेरे ख्याल से दुश्मन यहाँ पे दर्शा रहा है. I was thinking why God loves his people, why he has to allow these things to happen in their life. तो मैं यहाँ पे देख रहा था कि परमेश्वर अपने लोगों से प्रेम करता है, लेकिन इसके बावजूद क्यों अनुमति दे रहा है ये सब चीजों को. Why he has to send his enemies to attack his people. क्यों वो अनुमति दे रहा है अपने बच्चों के दुश्मनों के कि उनके ऊपर वो हमला करे. No parents love to beat the children. कोई भी माता-पिता को अपने बच्चों को मारना अच्छा नहीं लगता. We all know in our conscience. हम लोग सब लोग जानते हैं अपने मन. We don't love to beat our children, sibling. किसी को भी अपने बच्चे को मारना अच्छा नहीं लगता. The reason we discipline, we beat them so that because we love them, because we want them to be free from sin. लेकिन फिर भी हम उन्हें क्यों मारते हैं? क्योंकि हम उनसे प्रेम करते हैं और हम चाहते हैं कि वो सही मार्ग पे जाए और पाप से छुटकारा पाए. We want our children to be obedient to whatever we say because that's good for their life. हम लोग चाहते हैं कि वो आगेकारी बने क्योंकि वो उनके लिए अच्छा है. That's why God, in spite of speaking to his people all the time, they are willing to not obey and also living in sin, not willing to repent. That's why God has to allow and permit those kind of enemies into their life so that they will come to him in repentance and they will pray to God for his help. That's where he would be helpful. तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि ये लोग जितने बार भी प्रभु उनको कुछ बोल रहे थे, वो लोग आगे का पालन नहीं कर रहे थे, अपने मन के अनुसार पाप करते जा रहे थे. तो फिर प्रभु को छोड़ना पड़ा उनके दुश्मनों को उनके ऊपर हमला करने के लिए, ताकि फिर वो लोग पछताव करे और प्रभु के पास आए और फिर वो उनकी मदद कर सके. रीड इन द बुक ऑफ जोएल चैप्टर 2. जोएल चैप्टर 2 में हम लोग पढ़ सकते हैं. जोएल चैप्टर 2 वर्स 12-13. वाक्य 12-13. बुक ऑफ जोएल चैप्टर 2 वर्स 12-13. जोएल चैप्टर 2 वाक्य 12-13 पढ़े हो. Want to be with the fasting and weeping and mourning.
मेरे पास आओ उपवास करते हुए रोते हुए पश्चाताप करते हुए द वीपिंग मॉर्निंग हाउ इट इज पॉसिबल एंड व्हेन द हार्ट इज हार्डन एंड व्हेन यू आर स्टिफ नेक्ड इट्स नॉट पॉसिबल दैट्स व्हाई गॉड इज सेइंग बी ब्रोकन बी हंबल एंड कम टू मी विद द वीपिंग एंड फास्टिंग तो अगर हमारा मन कठोर रहेगा उस समय हम लोग रोते हुए प्रभु के पास नहीं आ सकते हमारे मन को नम्र होना पड़ता है और वो होता है जब प्रभु हमारे जीवन में घटनाएं भेजता है और फिर हम लोग प्रभु के पास जा सकते हैं व्हेन वी कम टू हिम एंड ही सेज ही इज वेरी ग्रेसियस कंपैशनेट जब हम लोग उसके पास आते हैं यहाँ पे लिखा है कि वो बहुत ही रहम दिल है दयालु है As we sing song, he is slow to anger, abundant, he is rich in love. जैसे हम लोग वो गीत गाते हैं कि वो बहुत धीरे से गुस्से में आता है प्रेम से भरा हुआ When we have, when we repent from our sins, when we judge ourselves, we repent from sin, and he, we can experience his love, his grace and mercy. तो हम जब खुद के बारे में सोचते हैं खुद के पापों के बारे में सोचते हैं तो हम लोग पछताव कर सकते हैं फिर प्रभु का प्रेम में हम लोग आ सकते हैं So when we repent fully, and that's where further talks about in the same book of Joel chapter 2, it talks about filling of the Holy Spirit. ये पुस्तक में फिर आगे लिखा है एक बार पछताव करने के बाद फिर पवित्र आत्मा से हम लोग भरे रह सकते हैं। When we repent from all our sin, जब हम लोग हर एक पाप से पछताव करते हैं, and He will fulfill His promise by giving His Holy Spirit to each one of us. तो वो अपना वादा निभाता है हमें पवित्र आत्मा देके। Not only to us, to our the even our our dear one. सिर्फ हमें ही नहीं लेकिन हमारे जो निकट के लोग हैं उन्हें को भी। The one who lives with us, the wife and children. जो हम हमारे साथ रहते हैं हमारे पत्नी हमारे बच्चे for us. जो हमसे हमारे साथ काम करते हैं the maid servant may maid servant हमारे घर के नौकर नौकरानियां that is a promise from god that he is more eager to fulfill his promise into our life to fill us with the holy spirit only thing is he want us to come to him with a repentance तो यहां पे हम लोग देखते हैं कि प्रभु बेताब है कि वो अपने वादों को हमारे और निभाए हमें आशीष दे लेकिन एक लेकिन ये हमें उनके पास सबसे पहले आना है ताकि वो ये सब कर सके he is willing to take care of all our spiritual need as well as spiritual physical need वो बेताब है कि हमारे जितने भी शरीर की जरूरतें हैं जितने भी आत्मा की जरूरतें हैं वो सबका वो ख्याल वो रख दे the most important spiritual need is his holy spirit सबसे हमारी जरूरी जरूरत की बात है पवित्र आत्मा and also he is he will take care of all our physical need he knows even before could ask what all we need in our life और वो जानता है कि हमारे जीवन में किन-किन चीजों की जरूरतें हैं हमें और उसकी पूरी उसको वो पूरा कर देगा and he will he says the further that he will make us live a fruitful life और वो एक ऐसा जीवन देगा हमें जिससे हमारे जीवन से फल आए he wants his disciple to be fruitful in his life क्योंकि वो चाहता है कि उसके हर एक चेला फल से भरा रहे प्रभु की ओर So the fruit comes only through the Holy Spirit. As we hear today, the fruit of the Holy Spirit only given by the Holy Spirit. और ये फल सिर्फ पवित्र आत्मा के द्वारा आ सकता है क्योंकि ये फल पवित्र आत्मा का ही है. And also we can be a blessing to many. और फिर हम लोग दूसरों की ओर भी आशीष बन सकते हैं. So that's what it was challenging me into my heart that judge yourself and repent from all sin. Turn to Him, look up to Him, ask Him. Ask Him every single day. It's the commandment is for each and every single day. I need without the day, I don't know the Holy Spirit. I cannot do my part. तो इससे मुझे चुनौती मिल रही थी कि मेरे जीवन में कोई भी पाप हो मुझे उसे पछताव करना है और प्रभु की ओर फिरना है ताकि प्रभु मुझे आशीष दे और उसके पवित्र आत्मा से मुझे हर रोज भरे क्योंकि पवित्र आत्मा के बिना मैं एक दिन भी ये जीवन नहीं जी सकता God want to bless each one of us and make us a blessing प्रभु चाहता है कि हम सबको आशीष दे और हम सबको दूसरों के लिए आशीष बनाए